हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आशा करता हूं आप सब सुस्त और मस्त होंगे। दोस्तों मेरे फिर से एक नए वीडियो में आपको स्वागत है। दोस्तों मैं आज आपको एक कफ सिरप के बारे में बताने जा रहा हूं, जो हिमालय कंपनी का कॉपलेट कफ सिरप के बारे में। ये सिरप यूज किस कंडीशन में किया जाता है, इसको यूज़ करने से क्या बेनिफिट होता है, उसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आइए जानते हैं ये सिरप किस कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग किया है। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है मैन्युफैक्चरर बैंक द हिमालय ड्रग्स कंपनी ने इसको मैन्युफैक्चरिंग किया है। दोस्तों हिमालय कंपनी को आप सब तो जानते होंगे दोस्तों, बहुत अच्छा कंपनी और आयुर्वेदिक पुराना कंपनी है हिमालय कंपनी। बहुत ज़्यादा दिन से हिमालय कंपनी मार्केटिंग कर रहा है। उसी का एक प्रोडक्ट है कॉपलेट सिरप। कॉपलेट एक फुल्ली आयुर्वेदिक कफ सिरप है। ये किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है, जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, नाक से पानी आ रहा है, बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, गले में बहुत ज़्यादा कफ जम गया है, दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा अस्थमा हो गया है, मतलब आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, बार बार आपको सर्दी हो रहा है, सर्दी की वजह से नाक से बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है, बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, रेगुलर आपको कफ जम रहा है, सीने में कफ जम रहा है, आपकी खांसी ठीक नहीं हो रहा है, बार बार खांसी हो रहा है, इस कंडीशन में आप कॉपलेट सिरप यूज़ कर सकते हैं। ये सर्दी और कोल्ड के कंडीशन में भी यूज़ किया जाता है। आपके गले में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया है, नाजल कंजेक्शन हो रहा है, नाक बंद होते जा रहा है, नाक से बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है, इस कंडीशन में भी ये यूज़ कर सकते हो। आपको बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, इस कंडीशन में ये सिरप यूज़ कर सकते हो। जैसे कि एक आयुर्वेदिक सिरप है, इसको यूज़ करने से कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। ये छोटे बड़े सभी लोग यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि एडल्ट और पीडियाट्रिक दोनों यूज़ कर सकते हैं। और एक बात खासियत है ये सिरप की, इसको प्रेग्नेंट लेडी भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि जिस भी महिला या जिस भी लेडीज़ प्रेग्नेंट है, उसी वक्त ये यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक सिरप है। इसको खाने से आपको बच्चे को कोई नुकसान नहीं होगा और बच्चे के ऊपर कोई भी प्रेशर नहीं पड़ेगा, जिसकी वजह से कि ये प्रेग्नेंट लेडी भी यूज़ कर सकते हैं। फुल्ली आयुर्वेदिक सिरप है, प्रेग्नेंट लेडी यूज़ करेंगे तो कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, बच्चे को भी कोई नुकसान नहीं होगा। ये था उसके यूजेस। दोस्तों मैं बताता हूँ ये सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या है। दोस्तों ये आयुर्वेदिक सिरप है। ये आयुर्वेदिक सिरप में ज़्यादा देर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, क्योंकि ये जड़ी बूटी से बना हुआ है। मतलब किसी अच्छे के तुलसी के पत्ते, जैसे कि अदरक के रस, उसी तरीके से ये बनाया गया है। क्योंकि हम रेगुलर वही खाते हैं, उसको खाने से कोई भी हमके बॉडी में कुछ भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा। दोस्तों आप जानते हैं कि नहीं मुझे पता नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। हिमालय कंपनी 1930 में आया था, मतलब उसी वक्त वो मार्केटिंग कर रहा था। यहाँ पे साफ साफ लिखा है, देखिए, सीन्स ऑफ 1930। उसी वक्त से वो कंपनी बना रहा है, मतलब मैन्युफैक्चरिंग क्या है प्रोडक्ट मेडिसिन के ऊपर। आप ये सिर्फ इतने सालों से रह रहा होगा तो बहुत अच्छा भी काम करेगा। दोस्तों मैं आज बताने जा रहा हूँ ये एडल्ट डोज, इसका यूज़ कैसे करेंगे। दोस्तों पीडियाट्रिक डोजेस से दिन में 5 ml 3 बार सुबह, दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद यूज़ करना है। और एडल्ट डोजेस 10 ml दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद यूज़ करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे भी साफ साफ लिखा है डोजेस। चिल्ड्रेन डोजेस 3 to 12 ईयर्स, हाफ टी स्पून मतलब 5 ml, 2 से 2.5 ml दिन में 3 टाइम्स डेली, मतलब 3 बार आप दे सकते हो। चिल्ड्रेन एंड एबव 12 ईयर्स, मतलब एडल्ट डोजेस 12 साल के ऊपर के लिए ये यूज़ किया जाता है। 2 टिप्स मतलब 10 ml यूज़ किया जाता है 3 टाइम्स, मतलब दिन में 3 बार यूज़ कर सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को। यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा है दोस्तों, मैंने जैसे भी बताया वहीं पे ये लिखा हुआ है।
इसी तरीके से आपको ये सिरप यूज करना है। यहाँ पे लिखा है देखिए, चिल्ड्रेन अंडर 3 इयर्स, मतलब 3 साल से नीचे आपका बच्चा है तो ए डायरेक्ट बाय योर डॉक्टर, मतलब डॉक्टर के पूछ के लेंगे तो अच्छा रहेगा। 3 साल से आपके बच्चे बहुत ज़्यादा छोटा है तो डॉक्टर के पूछ लेंगे तो अच्छा रहेगा। मैंने बता दिया इसको यूज कैसे करना है और किस कंडीशन में यूज किया जाता है, उसी के बारे में मैंने बता दिया। मैं आपको भी बता दिया ये कितने साल से बना हुआ है, मतलब 1930, मतलब लगभग 15 या 16, ज़्यादा नहीं। ये दोस्तों 93 ईयर्स हो गया है ये कंपनी को, हिमालय कंपनी को 93 साल हो गया है इसको मैन्युफैक्चरिंग किया है दोस्तों। इतने साल का कंपनी है दोस्तों, ट्रस्टेड बाय हिमालय कंपनी दोस्तों। ये सिर्फ किसी भी मेडिकल शॉप पर आपको मिल जाएगा, ला के यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। मैंने जिस जिस कंडीशन में बताया ये सब आप फुल्ली आयुर्वेदिक ही लेंगे तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। डॉक्टर से लेंगे तो डोजेस और यूजेस पता करके लेंगे तो अच्छा रहेगा। डॉक्टर क्योंकि वेट पता करके डोजेस देते, वेट या एज पता करके डोजेस देते, इसीलिए आपका वेट और एज कितना मुझे तो पता नहीं, इसीलिए मैं बता रहा हूँ डॉक्टर के पूछ से लेंगे तो अच्छा रहेगा। ये देखिए दोस्तों, एक बोतल में 100 ml आता है, उसका पैकेजिंग ऐसा रहता है। एक सा बोतल में रहता है, देखिए दोस्तों उसका पैकेजिंग ऐसा रहता है। एक बोतल में 100 ml आता है। उसका प्राइस भी देख लेते हैं, 100 ml को कितना रुपया पड़ता है लगभग। देखिए दोस्तों 100 ml को, देखिए दोस्तों 100 ml को 100 रुपया पड़ता है, मतलब 1 ml को आपको 1 रुपया लगभग पड़ता है दोस्तों। 100 ml को 100 रुपया में मिल जाएगा दोस्तों, लाके यूज़ कर सकते हैं। आज के लिए हिमालय कंपनी का कपलेट के वीडियो में था इतना ही जानकारी। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए।